तो यार ये सवाल स्कोडा और वैग ग्रुप के ओनर्स के लिए है कि हमारा जो एसी है गाड़ियों में, कुशाक, स्लाविया, वर्टस, इन सब में ये भूत जैसी आवाज क्यों करता है? आप लोगों ने भी सुनी ही होगी, जब स्लो पे चल रहा होता है तो एक अजीब सी आवाज आती है। आप लोग सुनो और मुझे भी बताओ।